हेलो गाइस, हम सोमजीत। स्वागत है आप सभी लोगों को मेरे चैनल में। तो मेरे पास अभी Realme X2 है। तो बेसिकली ये जो Realme X2 है, इसके अंदर Realme UI तो बहुत दिन पहले आ गया था। पर Realme UI आने के बाद ना बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमारे सामने आ रही थी। लाइक यहाँ पे गेम फेम क्रैश कर रहा था, हीटिंग इशू ज़्यादा था, बैटरी ड्रेनिंग इशू ज़्यादा था। यहाँ पे माइक का काफ़ी ज़्यादा इशू है जो अभी तक सॉल्व नहीं हुआ है। तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स के अंदर एक और प्रॉब्लम था जो कि मैंने बहुत दिन पहले आप लोगों को बताया था, और आप लोगों ने भी मुझे कमेंट सेक्शन में बहुत बार बताए थे कि भाई देखो, ये जो फ़ोन है, इस फ़ोन का Realme UI अपडेट होने के बाद से इसका जो साउंड है वो थोड़ा सा घट गया है। मतलब इससे पहले हम लोग जितनी साउंड लेवल पे आराम से कुछ चीज़ें सुन लेते थे, पबजी में आराम से गेम खेल लेते थे, यानी हमें जो फुट स्टेप वगैरह वो आराम से सुनाई देता था, और उसके साथ साथ हमें जो गोली की साउंड है वो भी नॉर्मल सुनाई देती थी। पर अभी क्या करना पड़ रहा है कि अभी हमें उस साउंड को और भी ज़्यादा हाई करना पड़ रहा है। इससे क्या हो रहा है, जो गोली की साउंड है वो बहुत ज़्यादा कानों में चुभ रहा है, और उसके साथ साथ जो फुट स्टेप है तब जाके उसको सुनाई दे रहा है। तो यहाँ पे ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत लोगों के साथ हो रहा है। मैंने भी आप लोगों को कुछ दिन पहले बताया कि मेरे साथ भी हो रहा है। पर हाँ भाई, मेरे साथ पबजी वाला केस नहीं हो रहा है। मुझे जो फुट स्टेप्स है वो मुझे आराम से सुनाई दे रहे हैं। पर मेरे साथ जो वो केस चल रहा था वो चल रहा था बेसिकली यूट्यूब में जब कोई वीडियो देख रहा हूँ, जब मैं ऑफलाइन में मूवी डाउनलोड करके या कोई वेब सीरीज़ वगैरह कुछ देख रहा हूँ, तो वहाँ पे क्या हो रहा है, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि हाँ भाई इसका साउंड थोड़ा बहुत कम गया है। ऐसा आप लोगों ने भी मुझे पहले बताया था। तो ऐसे करते करते मैंने बहुत ढूंढा, कुछ आर्टिकल्स भी इंटरनेट में देखा और कुछ पढ़ा, और कुछ करने के बाद फाइनली मुझे एक सॉल्यूशन मिला। और जिस सॉल्यूशन को यूज़ करने के बाद मुझे अभी जो लग रहा है, इस फ़ोन का जो साउंड है वो अभी नॉर्मल हो चुका है। मतलब मैं जितनी लेवल्स पे सुन पा रहा था उतनी पहले सुन पा रहा था Realme X2 में, उसी लेवल पे मैं अभी यूट्यूब सुन पा रहा हूँ, और उसी के साथ जो मूवी वगैरह देख रहा था वो भी आराम से देख पाऊँगा। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Realme UI में साउंड का जो इशू है उसको किस तरह से सॉल्व करना है, क्योंकि ये प्रॉब्लम थोड़ा सा इरिटेटिंग है। अगर आप Realme X2 को काफ़ी टाइम से यूज़ करते हो तो यहाँ पे Dolby Atmos का सपोर्ट है। तो बेसिकली अगर आपका भी ये प्रॉब्लम हो रहा है, जो प्रॉब्लम मैंने आपको बताया, तो उसके लिए अगर उसका सॉल्यूशन आपको करना है तो सिंपली आपको ना मोबाइल के सेटिंग्स में आना है, और सेटिंग्स में आने के बाद आपको सिंपली जाना है डेवलपर ऑप्शन में। अभी बहुत सारे लोग बोलेंगे कि डेवलपर ऑप्शन को कहाँ से इनेबल करें। मुझे लगता है आप लोगों को पता है, पर अगर नहीं पता है तो मैं एक बार के लिए दिखा देता हूँ। मोबाइल के सेटिंग्स में आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा अबाउट फ़ोन सेटिंग्स। अबाउट फ़ोन सेटिंग्स में जाने के बाद आपके मोबाइल की पूरी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। वहाँ पे जो ये नेक्स्ट टैब आप देख रहे हैं वर्सन, इस वर्सन में जाके आपको सिंपली टैप कर देना है। और इस वर्सन में टैप करने के बाद आपको एकदम ऊपर में दिख रहा है RMX 1992EX 11.005 आपको दिख रहा है। अभी यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे ना वर्सन टैब को आपको 6-7 बार प्रेस करना है। अगर आप बेसिकली डेवलपर ऑप्शन में अभी एनरोल नहीं है, तो जैसे कि मैं अभी प्रेस कर रहा हूँ और मुझे ऐसा दिखा रहा है कि इस ऑप्शन रिक्वायर्ड एज ए डेवलपर, यू आर ऑलरेडी इन डेवलपर मोड। मतलब मैंने ये जो ऑप्शन था इस ऑप्शन को पूरी तरह से काम में लिया है और मैं इसको यूज़ करता हूँ। ठीक है, कुछ इस तरह से आप जो कि डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कर सकते हो। तो सिंपली मैं जाता हूँ बाहर और जाता हूँ डेवलपर ऑप्शन के अंदर। तो यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स मैं एक बार दिखा देता हूँ। एडिशनल सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा डेवलपर ऑप्शन। ठीक है, तो ये डेवलपर ऑप्शन का पूरा मेनू, जहाँ पे आप बहुत कुछ कस्टमाइज कर सकते हो। आप लोगों को पता है ना, डेवलपर ऑप्शन बहुत ज़्यादा पावरफुल है। तो इस डेवलपर ऑप्शन के अंदर ना एक पर्टिकुलर सेटिंग्स है, मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा बहुत नीचे जाने के बाद। तो डेवलपर ऑप्शन के अंदर एक ये सेटिंग्स है, आप जैसे कि आप देख रहे हो इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। जैसे कि आप देख रहे हो, ये एक ऐसा, मुझे लगा कि मैं कुछ आर्टिकल्स में भी पढ़ा कि इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम करने के बाद आप अपने जो मोबाइल का वॉल्यूम से उसको मैक्स लेवल तक ले जा सकते हो। तो मैंने ऐसा देखा कि हाँ भाई ये कुछ मिलता जुलता है हमारे प्रॉब्लम से, तो मैंने इसको सिंपली ऐसे ऑफ था इसको एनेबल कर दिया। अगर आप पहली बार ऑन करेंगे तो ये जो बाय डिफॉल्ट ऑफ ही रहेगा। बाय द वे पूरा डेवलपर ऑप्शन ही बाय डिफॉल्ट ऑफ रहता है, तो आप इसको एनेबल कर दीजिएगा, एनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम को। और ये जो एनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम था, इसको करने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि हाँ भाई, मैं जो पहला सुन रहा था जिस वॉल्यूम लेवल पे मैं आराम से कुछ चीज़ें सुन सकता था, पबजी खेल पाता था, यूट्यूब में मूवी देख पाता था, या ऑफलाइन में कुछ मूवी देख पाता था, जो साउंड लेवल में पहले करता था अभी वो साउंड लेवल में कर पा रहा हूँ। एक्चुअली देखो, ये सब बग्स है, शायद आने वाले टाइम में जो अपडेट्स आएंगे उस अपडेट के जरिए ये चीज़ धीरे धीरे करके फिक्स हो जाएंगी। पर हमें तो प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए कुछ ना कुछ तो ढूंढ के निकालना है। तो मैंने ये ढूंढ के निकालना है, ये एक
आप टेम्पोररी चीज़ मान सकते हो, ये काम कर रहा है और मेरे में काफ़ी अच्छे से ही काम कर रहा है और मैं काफ़ी आराम से चीज़ों को सुन पा रहा हूँ। जिस वॉल्यूम लेवल पे पहले Realme X2 काम करती थी वो वॉल्यूम लेवल पे अभी भी ये काम कर रही है। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम को ऑन करने के बाद आप काफ़ी आराम से जो कि आपका जो साउंड जो आपको लग रहा है कि लो हो गया है, हाँ वाकई लो हो गया है, तो उस चीज़ को आप थोड़ा बहुत हाई कर सकते हो ताकि आप जो लेवल पे जो साउंड लेवल पे पहले सुनते थे वो साउंड लेवल पे आप सुन सको। तो इस वीडियो में मुझे यही बोलना था, ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझे मिला तो इसलिए मैंने आपको बता दिया। अभी भी प्रॉब्लम्स ये चल रही है कि गेमिंग का माइक वाला इशू जो कि खैर सॉल्व हो गया है, पर माइक्रोफोन का इशू अभी भी है, बैटरी ड्रेनिंग इशू अभी भी है। कुछ लोग बोले कि चार्जिंग का प्रॉब्लम भी है, तो चार्जिंग का प्रॉब्लम में आने वाले टाइम में मैं आपको दिखाऊंगा कि मेरे में चार्जिंग का प्रॉब्लम हो रहा है कि नहीं, चार्जिंग स्लो हो रहा है कि नहीं। तो जो लास्ट तक देखते रहना और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अगर आप कुछ ऐसे सॉल्यूशन वीडियो देखना चाहते हो तो। सो गुड बाय। और ये वीडियो आपको कैसा लगा वो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना।